મલ્ટીપ્લેક્ષ એક હજાર બસો સમાવી શકાય છે અને તે અમદાવાદના પશ્ચિમ ભાગમાં નવું સિનેમા અત્યાધુનિક સિનેમેટિક ટેકનોલોજીથી સજ્જ છે જેમાં મનમોહક થ્રીડી ટેકનોલોજી પાવરફુલ સાઉન્ડ ક્વોલિટી માટે ડોલબી સાત એક ઓડિયો અને ચાર કે લેસર પ્રોજેકશન નો સમાવેશ થાય છે જેથી મૂવી જોવાનો

गुजरात सेंट्रल रीजन में आता है और इस प्रॉपर्टी का खासियत यह है कि ये नाइन स्क्रीनर हंड्रेड वन थाउजेंड टू हंड्रेड एटी थ्री सीट्स के साथ में ये हमने नाइन स्क्रीनर मल्टीप्लेक्स आज इनागरेट किया है इसमें एक आई मैक्स स्क्रीन है जो गुजरात का फर्स्ट आई मैक्स स्क्रीन है और दो हमने लक स्क्रीनस यहाँ पर ओपन किया है जो गुजरात का फर्स्ट आई मैक्स के साथ में लक्स स्क्रीन हमने यहाँ पर इंट्रोड्यूस किया है इसके अलावा छः रेगुलर स्क्रीन हैं और रेगुलर स्क्रीन में भी अगर आप देखेंगे तो मेन स्ट्रीम जिसको हम रेगुलर ऑडिटोरियम बोलते हैं उसमें लास्ट रो रिक्लाइनर हमने इंट्रोड्यूस किया है ये लग्जरी फॉर्मेट पे है सिनेमा यहाँ पर लग्जरी का ये मतलब नहीं है कि ये महंगा फॉर्मेट है हमारा प्राइसिंग बड़ा डायनेमिक प्राइसिंग होता है तो आप मंडे मॉर्निंग से अगर संडे इवनिंग तक का अगर आप प्राइसिंग देखेंगे तो प्राइसिंग इज़ देयर टू सूट एवरी पॉकेट कोई कंज्यूमर टाइम सेंसिटिव है उनके लिए वीकेंड है कोई प्राइस सेंसिटिव है उनके लिए वीकडे प्राइसिंग है तो हमने सब सेगमेंट्स को ध्यान में रख के हमने यहाँ का प्राइसिंग इंट्रोड्यूस uh, किया है सो दैट मोस्ट ऑफ द पीपल कैन कम एंड एक्सपीरियंस द प्रोडक्ट सर आई मैक्स की खासियत क्या है आई uh, एक अपने में पेटेंटेड टेक्नोलॉजी है uh, और आई uh, स्क्रीन uh, जब आप देखेंगे तो ये कर्व स्क्रीन होते हैं ये सिल्वर स्क्रीन होता है सो so दैट uh, आप 3D मूवीज आप इसमें ज़्यादा uh, इंजॉय कर सकते हैं ये वर्ल्ड्स मोस्ट इमर्सिव सिनेमा व्यूइंग एक्सपीरियंस आई मैक्स आपको प्रोवाइड करता है अगर आप आई uh, मैक्स में अगर पिक्चर देख रहे हैं थ्री डी पिक्चर देख रहे हैं तो आप लगेगा कि यू आर इन द मूवी एंड पार्टिसिपेटिंग इन द मूवी दैट काइंड ऑफ फीलिंग यू गैट सो दैट इज वॉट वी हैव इंट्रोड्यूस्ड दीटिंग दैट आई मैक्सन हैज अ स्टेडियम लाइक सीटिंग सो द वे इफ यू गो टू अकेट स्टेडियम द वे दीटिंग गेंस हाइट The IMAX auditorium also keeps gaining height, so that the person who is sitting on the top row uh, will feel that he is sitting on the uh, or the top row of the stadium, and that is how the design of the auditoriums are done.